कोई कंप्लेन? हाँ बिल्कुल सही समझे, एक भयंकर हमले की रिपोर्ट करनी है। और कहाँ हुआ है ये भयंकर हमला? यहाँ पर। Hi boys. Meeting for them. भाग ठुल्ले भाग। कैसेंड्रा केन कहाँ पर मिलेगी? ठीक है, अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं। सेल नंबर 7। जीरो, हवेली पे आ जाना। हे, इस पंटर को मैं जानती हूँ। Express. Perfect. पहचाना मुझे? आ गई? उसने मेरी मुर्गी को हार्ली क्विन। बुरा मत मानना। मेरे दोनों बच्चों को मार दिया। कैसी हो जाने मन? सॉरी, गलती से मिस्टेक हो गई। तुम बचोगी नहीं। बस मैं मार डालूंगा। हे छुटकी, तुम वही रोलर डर्बी वाली संकी हो ना? हाँ हाँ, क्या तुम कैसेंड्रा केन हो? हाँ। जल्दी से बताओ। Time, please. Oh!